स्वीडन सावा चिकन। थाई स्वीडन सावा चिकन के लिए जो चीज़ें मैंने यूज़ करी हैं, आज चिकन थी उसके अंदर बोनलेस यानी कि ब्रेस्ट तकरीबन 300 ग्राम इज इक्वल टू एक पाव से थोड़ा सा ज़्यादा होगा वो। लहसुन 4 जबे, पाइनएप्पल 1 कप, शिमला मिर्च 1 अदद, लेमन 2 अदद यानी कि उनका जूस, मैदा 1 खाने का चम्मच, कॉर्नफ्लावर 1 खाने का चम्मच, अंडा 1 अदद, शक्कर थी उसमें 3 टेबल स्पून, शायद तकरीबन 2 टेबल स्पून, करी लीफ जिसको करी पत्ता भी कहते हैं, चंद पत्ते थे उसके, सूखी लाल मिर्च 4 से 5 अदद, काली मिर्च पाउडर बहुत हल्का सा यानी कि 1/4 टी स्पून, और नमक आप अपने जायके के हिसाब से यूज कर सकते हैं।